हे एवरीवन, वेलकम बैक टू अभिशना व्लॉग। सो सबसे पहले इस फेस्टिव सीजन में सबको हैप्पी दिवाली हमारी तरफ से। एंड सेकेंडली, आज का जो व्लॉग है वो बहुत ही स्पेशल व्लॉग है बिकॉज वी वांट टू शेयर आवर स्पेशल मोमेंट्स विद ऑल ऑफ यू थ्रू आवर व्लॉग्स। एंड जो लोग भी हमेशा अप्रिशिएट करते हैं हमारे व्लॉग्स के लिए और वेट करते हैं हमारे व्लॉग्स के लिए, थैंक यू टू यू ऑल्सो। सो फ्यू डेज बैक जो लोग मेरे इंस्टाग्राम और फेसबुक पे हैं उन्होंने देखा होगा, मैंने एक स्टोरी पोस्ट करी थी जिसमें मैंने बताया था कि एक हैशटैग जो था एक ऐप में ट्रेंडिंग में चल रहा है जिसमें कि मैं विनर रह चुकी हूँ। सो बेसिकली ऐप का नाम है चंगा ऐप। तो आप देख सकते हो ये है चंगा ऐप का लोगो। यू कैन लॉग इन टू www.changa.in या फिर आप प्ले स्टोर में जा सकते हो और वहां से चंगा ऐप को डाउनलोड कर सकते हो। सो अगर मैं ऐप की बात बताऊँ तो यहाँ पे आप अपने शॉर्ट वीडियोस पोस्ट कर सकते हो, लाइव जा सकते हो, यू कैन अर्न मनी आउट देयर। सो बहुत सारे हैशटैग्स कॉम्पिटिशन चलते रहते हैं चंगा ऐप में। सो ऐसे एक हैशटैग कॉम्पिटिशन में मैंने पार्टिसिपेट किया था जिसका नाम था #savageguru एंड आई हैड वॉन फर्स्ट प्राइज इन दैट। सो अभी कुछ दिन पहले ही चंगा ऐप ने डिस्क्लोज कर दिया था विनर्स उस पर्टिकुलर हैशटैग के जिसमें कि मुझे फर्स्ट पोजीशन मिला था। एंड फाइनली ये जो व्लॉग है वो बहुत ही स्पेशल है बिकॉज मेरा जो रिवॉर्ड है वो आ चुका है आज मेरे पास। सो राउंड अबाउट सुबह के 11:15 के आसपास फाइनली जो डिलीवरी बॉय था उसने मुझे डिलीवर कर दिया है मेरा रिवॉर्ड। और इस वीडियो में मैं दिखाना चाहती हूँ कि आखिर चंगा ऐप ने मुझे क्या रिवॉर्ड दिया है। सो गाइस, स्टे ट्यून्ड। सो दिस इज द पार्सल दैट आई रिसीव्ड और इसे डिलीवर किया है अमेजोन ने। और मुझे पता था कि ये जो है ये पार्सल ऑब्वियसली वहीं से आया होगा बिकॉज मेरे अमेजोन के पार्सल्स आने में अभी थोड़ा टाइम था। तो मुझे पता था कि ये था। तो ये फाइनली मेरी मम्मी ने रिसीव किया बिकॉज आई वॉज नॉट एट होम दैट टाइम। सो रखा हुआ है अभी तक, इसे अनबॉक्स नहीं किया बिकॉज आई वॉन्टेड टू मेक दिस वीडियो आउट ऑन यूट्यूब एंड शेयर विद यू पीपल ऑल्सो। सो इसको हम यहीं पे अनबॉक्स करेंगे अभी, ठीक है। सो इसको करते हैं ओपन। सो गाइज, हमेशा मैं कुछ ऐसा व्लॉग बनाती हूँ जो मैं खुद लेकर आती हूँ। आज मुझे गिफ्ट मिला है तो मुझे याद है लास्ट टाइम मैंने अनबॉक्स किया था कोई चीज़, तो वो था मेरा मोबाइल फ़ोन जिससे मैं अभी शूट कर रही हूँ। आज कुछ ऐसा अनबॉक्स करने को मिला है। आई मीन एक तो फेस्टिव सीजन है और बताओ यार, ऐसा कोई तुम्हें कहीं से गिफ्ट मिल जाए तो कितनी खुशी होगी, और वो भी जब तुम किसी चैलेंज में विनर रह चुके हो। सो एक अनदर लेवल की खुशी है आज। सो इसे करते हैं अनबॉक्स। वो फाइनली अनबॉक्स कर दिया है। अभी तो मेन अमेजोन के पार्सल से अनबॉक्स किया है इसे। तो ये है साउंड ड्रम। तो ये है वायरलेस स्पीकर्स जो कि मुझे मिला है चंगा ऐप से। एंड ये है पोर्ट्रॉनिक्स का, ठीक है। एंड मॉडल आईडी साउंड ड्रम POR871, कलर इज ब्लैक और पोर्टेबल ब्लूटूथ स्पीकर है। सो गाइज, मज़ेदार है। मतलब वैसे तो हर बार खाने पीने की चीज़ ओपन करती हूँ, आज कोई गैजेट ओपन करने जा रही हूँ। इस व्लॉग को शूट करने में बहुत ही मेहनत लग रही है बिकॉज एक तो ना फेस्टिव सीजन है दिवाली का, तो आसपास मेरे बस क्रैकर्स की आवाज़ आ रही है, तो मुझे बार बार वीडियो को पॉज करके वापस से शूट करना पड़ रहा है। ओके, सो ये तो है चार्जिंग केबल इसके साथ, ठीक है। और ये तो जस्ट एक प्रोट्रॉनिक्स का, इसमें QR कोड, व्हाट्सएप नंबर एंड एट्सेट्रा चीज़ें दी हुई हैं, ठीक है। सो ये है इसका यूज़र मैनुअल एज यूजुअल, ठीक है। और अब जो हमारा मेन गैजेट है, सो फाइनली ये है स्पीकर। सो अच्छा लग रहा है, बहुत ही ऑसम है। सो गाइज, बेसिकली ये 10 वॉट का स्पीकर है, ठीक है। तो इसको हम ट्राई भी करते हैं, देखते हैं कि इसकी साउंड क्वालिटी कितनी तेज़ है और कितना इससे आवाज़ आता है, ठीक है। ये है हमारा स्पीकर। सो इसको ऑन करते हैं। तो यहाँ से ऑन है, पावर ऑन, तो ऑन हो चुका है। ओके, सो फाइनली ब्लूटूथ मोड सेट हो गया है। यहाँ पे इसके बटन्स हैं, ठीक है। तो यहाँ पे बटन्स अवेलेबल हैं इसके। तो यहाँ पे मैंने यहाँ से इसको पावर ऑन किया है। अच्छा, अगर मैं जैक की बात करूँ तो ऑक्स के लिए भी है और आपको साथ में जो चार्ज करना है तो उसके लिए भी यहीं पे आपको जैक दिए हुए हैं। और बाकी तो क्यूट सा है, हैंडी सा है बिल्कुल, और काम की चीज़ है। मेन चीज़ तो ये है, ठीक है। सो साउंड क्वालिटी टेस्ट करते हैं कि साउंड किस लेवल का आता है, ठीक है।
मैं फाइनली पेयर कर रही हूँ, ठीक है। सो पेयरिंग हो चुकी है। तो मैं गाना जो प्ले करने वाली हूँ वो मैं ऐसा गाना प्ले करूँगी जो कि नॉन कॉपीराइट हो, ताकि हमारी वीडियो में कॉपीराइट का कोई पंगा ना रहे। सो देखते हैं नॉन कॉपीराइट सॉन्ग। जो साउंड मैंने प्ले किया है वो बेसिकली एक नॉन कॉपीराइट सॉन्ग है, बिकॉज मैं नहीं चाहती हूँ कि ऐसा कोई गाना प्ले करूँ जिससे कि कॉपीराइट का प्रॉब्लम आ जाए आगे वीडियो में। ये मैंने प्ले किया है लो साउंड में। तो अब हम लोग आगे धीरे धीरे देखते हैं कि साउंड कितने लेवल तक जाता है इसका। फाइनली टेस्ट कर लिया ऑडियो क्वालिटी भी, और बहुत ही ऑसम ऑडियो क्वालिटी है। मतलब ये एक इतना सा स्पीकर जो है, आई मीन अनदर लेवल की क्वालिटी है बिल्कुल साउंड क्वालिटी की बात करते। सो गाइज आप लोग भी जल्दी से जाओ, चंगा ऐप डाउनलोड करो और अपनी आईडी बनाओ वहाँ पे। और अगर आपको सच में वीडियोस बनाना पसंद है तो गाइज डू पोस्ट ओवर देयर ऑल्सो। आप भी जो कॉम्पिटिशन्स आते हैं वहाँ पे पार्टिसिपेट कर सकते हो, एंड यू कैन ऑल्सो विन एक्साइटिंग प्राइजेस लाइक दिस। थैंक्स चंगा ऐप फॉर दिस गिफ्ट जो कि मुझे मिला है, जो कि बहुत ही ऑसम है। सो थैंक यू गाइज फॉर वॉचिंग दिस व्लॉग।